एक बार की बात है, एक नन्ही सी चिड़िया थी, चुनमुन। चुनमुन उड़ना चाहती थी, लेकिन उसे डर लगता था। एक दिन उसकी माँ ने कहा, हिम्मत करो बेटा, पंख फैलाओ। चुनमुन ने आंखें बंद की, गहरी सांस ली और फुर्र वो उड़ गई। हेलो, वो बादलों से बातें करती थी, तितलियों से दोस्ती कर ली और सूरज को हाय कहा। अब चुनमुन हर रोज उड़ती है, क्योंकि उसने डर को पीछे छोड़ दिया।